नमस्कार साथियों। आज है कृष्ण का दिन। कृष्ण कौन है? कृष्ण क्या है? भक्ति काल की सगुण भक्ति धारा में कृष्ण काव्य का बहुत महत्व है। लेकिन कृष्ण केवल भक्ति और आस्था में बंद कर नहीं रह गए। कृष्ण बन गए प्रेम, वात्सल्य, श्रृंगार, करुणा, सबका सार। कृष्ण एक धर्म के या एक केवल नाम नहीं है। कृष्ण एक भाव है। वो किसी के ईश्वर, किसी के वत्स, किसी के सखा तो किसी के प्रियतम है। सगुण, निर्गुण, मूर्त, अमूर्त, प्राचीन, आधुनिक, सबसे परे एक सतत धार है कृष्ण। कृष्ण एक अनुभूति है और इस अनुभूति को रसखान ने इतना जीवंत चित्रित किया है कि जब आप इनके सोठे सवैये पढ़ें तो कान्हा के दर्शन अपने आप हो जाते हैं। तो आज बचपन की स्मृतियों से जो कुछ याद आ रहा है, रसखान, सैयद इब्राहिम रसखान द्वारा रचित रसखान माधुरी के कुछ अंश आपके लिए। सबसे पहले मैं वो वाला कहूँगी जिसमें बाल कृष्ण का वर्णन है और आप सबको ये बहुत पसंद होगा। और मुझे गाना तो नहीं आता, तो जो याद है वो मैं बस कह रही हूँ आपसे। और इसमें छोटे से बाल कृष्ण का वर्णन है कि वो खेलते खाते आंगन में घूम रहे हैं। उनके सिर पर सुंदर चोटी है, धूल से भरे हुए हैं, पैरों में पैंजनी और कमर में पीली कचोटी बंधी हुई है। और रसखान कहते हैं कि उस छवि पर कामदेव अपनी करोड़ों कलाओं को न्यौछावर करते हैं। लेकिन अहो भाग्य उस कव्वे के जो कृष्ण के हाथ से माखन रोटी छीन कर ले गया। धूरी भरे अतिशोभित श्यामजू, तैसी बनी सिर सुंदर चोटी, खेलत खात फिरे अंगना, पग पैंजनी कटपीरी कछौटी। धूरी भरे अतिशोभित श्यामजू, तैसी बनी सिर सुंदर चोटी, खेलत खात फिरे अंगना, पग पैंजनी कटपीरी कछौटी। वा छवि को रसखान विलोकत, वारत काम कला निधि कोटी, काग के भाग बड़े सजनी, हरि हाथ सो ले गयो माखन रोटी। अगली पंक्तियों में रसखान गोपिका की जलन को बताते हैं कि उसे कृष्ण से तो बहुत प्यार है हर गोपी को, लेकिन जो बांसुरी है ना, उससे वो बहुत जलती है। गोपी कहती है कि मैं सिर के ऊपर मोरपंख रखूंगी, गूंजों की माला गले में पहनूंगी, पीताम्बर ओढ़कर जंगल में गायों और ग्वालों के साथ घूमूंगी। कृष्ण, तुझे जो कुछ अच्छा लगता है सारा स्वांग, सारा तमाशा मैं तेरे लिए करूंगी, लेकिन तेरे अधरों पे रखी हुई जो मुरली है ना, उसको मैं कभी अपने अधरों पर नहीं रखूंगी, कभी अपने होठों पर नहीं रखूंगी। मोर पखा सिर ऊपर राखी हो, गूंज की माल गरे पहराऊंगी, ओढ़ी पीताम्बर लय लकुटी, बन गोधन ग्वालन संग फिराऊंगी। भावत तो ही जो है रसखान, तो तोरे कहे सब स्वांग भराऊंगी। पैवा मुरली मुरली धर की, पैवा मुरली मुरली धर की, अधरान धरे अधरान धराऊंगी। आगे रसखान कहते हैं कि जो ये छड़ी है और जो कंबल है, इस पर मैं तीनों लोकों का राज्य छोड़ सकता हूँ। 8 सिद्धियों, 9 निधियों का सुख नंद की गायें चराकर भुला सकता हूँ। रसखान कहते हैं, क्या मैं कभी आँखों से ब्रज के वन, बाग और तालाबों को देख सकूँगा? सोने के बने करोड़ों महल वृंदावन के करील के कुंजों पर न्यौछावर कर सकता हूँ। या लकुटी अरु कामरिया पे, राज्य तिहु पुर को तजि डारों, 8 सिद्धि 9 निधि को सुख, नंद की गाय चराए बिसारों। रसखान कबहु न आँखिन सो, ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारों। कोटिन हूँ कर धौत के धाम, करिल के कुंज नवा परवारों। अगर रसखान को जन्म लेना है, अगर मनुष्य बनना है, तो वो कहते हैं कि मैं गोकुल के ग्वालों और गायों के बीच रहना चाहूँगा। यदि मैं बेबस पशु हूँ, जानवर हूँ, तो मैं नंद की गायों के साथ चलना चाहूँगा। अगर मैं पत्थर हूँ तो उसी पहाड़ का जिसे कृष्ण ने इंद्र के कारण अपनी उंगली पर उठाया था। यदि मैं पक्षी हूँ तो मैं यमुना के तट पर किसी कदम वृक्ष पर बसेरा करूँ। मानुष हो तो वहीं रसखान, बसों ब्रज गोकुल गाँव के ग्वारन। जो पशु हो तो कहाँ बस मेरो, चरो नित नंद की धेनु मंझारन। पाहन हो तो वही गिरि को, जो लियो कर छत्र पुरंदर कारण। जो खग हो तो बसेरो करो, मिल कालिंद कूल कदम्ब की डारन। और आखिरी में वो जिसे मैं
दिन में कई बार रोज़ रोज़ कहती हूँ। इसमें रसखान कृष्ण की महिमा का गान कर रहे हैं और कह रहे हैं कि शेषनाग, शंकर, गणेश, सूर्य, इंद्र, सारे देव जिनके हमेशा गुण गाते रहते हैं, जिसे वेद बताते हैं कि वो आदि हैं, अनादि है, अनंत है, अखंड है, जिन्हें भेदा ही नहीं जा सकता है। नारद, शुकदेव, व्यास जैसे ऋषि मुनि जिनका नाम रटते रहते हैं और प्रयत्न करने पर भी जिनको बूझ नहीं पाते, पार नहीं कर पाते, उसी कृष्ण को अहिर की कन्याएं कटोरी भर के मट्ठे के लिए, छाछ के लिए नाच नचाती हैं। मतलब ऐसे वो महान कृष्ण, लेकिन गोपियों की छाछ की एक कटोरी के लिए वो नाच लेते हैं। शेष गणेश महेश दिनेश सुरेश हूँ जाहि निरंतर गावे। शेष गणेश महेश दिनेश सुरेश हूँ जाहि निरंतर गावे। जाहि अनादि अनंत अखंड अछेद अभेद सुबेद बतावे। नारद से सुख व्यास रटे पचिहारी तो पुनि पार न पावे। ताही अहिर की छोहरियाँ, ताही अहिर की छोहरियाँ छछिया भरी छाछ पे नाच नचावे।